रोजाना आयुर्वेदिक घरेलू उपचार में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही अच्छी दवाई, बहुत ही अच्छा नुस्खा, बहुत ही फायदेमंद सभी के लिए है दोस्तों। अगर आपके हड्डियों से आवाज़ आती है, चटक मटक की आवाज़ आती है, शरीर के जॉइंट आपकी आवाज़ करते हैं, तो इसमें कैल्शियम कम हो जाता है दोस्तों। कैल्शियम कम होने की वजह से हमारे शरीर के जॉइंट चटक मटक करने लगते हैं। आज उनके लिए एक ही बेहतरीन नुस्खा बताने जा रहा हूँ। नुस्खा क्या रहेगा दोस्तों, आपको लेने हैं सफ़ेद तिल, ले लेने हैं कहीं से भी, आपको परचून की दुकान से मिल जाएंगे, बाज़ार से मिल जाएंगे। आप उनको ले सकते हैं, किलो भर भी ले सकते हैं, आधा किलो ले सकते हैं दोस्तों। और उनमें आपको स्वाद अनुसार गुड़ मिलाना है और गुड़ मिलाकर उनको सफू बनाकर कांच के बर्तन में भरकर रख लीजिएगा। सुबह शाम एक एक चम्मच दूध के साथ ले लीजिएगा दोस्तों। ये नुस्खा लगभग आपको 3 महीने इस्तेमाल करेंगे तो आपके शरीर से ये बीमारी चटक मटक की ख़त्म हो जाएगी। आप बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे और आपकी सेहत बनती रहेगी दोस्तों।